तो गाइस हमें इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 की तरफ से छोटा सा गिफ्ट मिला है जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। इसके अंदर हमें एक बुक मिली है, इन्फिनिक्स की है, बहुत अच्छी है। और हमें इन्फिनिक्स का एक पेन भी मिला है और इसमें साथ में आपको डमी भी मिली है इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 की। और इसके साथ इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 को डेमो को रखने के लिए स्टैंड भी है, प्लस एक छोटा सा है कैलेंडर भी है।